Hello dear students, I am your computer teacher from Golden Public School and this is our computer class. So as you know that we are already discussing our unit number 1. So in unit number 1, today we will discuss about computer memory. As we discussed primary memory, so today we will discuss the secondary memory. So without wasting any time, let's start. So as you can see, storage devices or secondary memory devices. So we can also call our secondary memory storage devices. So primary memory has a limited size or capacity and is not permanent. So as we know, our primary memories like RAM and ROM, both are only used for some instructions and for processing. We can't store any data on our primary storage. So secondary storage devices are used to store large amount of data permanently. There are various types of secondary storage devices available, as floppy disk, hard disk, compact disk, DVD, which is digital versatile disk, pen drive, Blu-ray disk, and memory stick or memory card. So let's discuss about them. So as you can see, floppy disk. The floppy disk is made up of flexible material mailer. These were one of the oldest type of portable storage devices that could store up to 1.44 MB of data, but now not used in modern computers. So as we can see, the floppy disk were earlier used for memory, but now we are not using floppy disk because of its size. As you can see, floppy disk can store up to 144 MB, and as you know, nowadays if we click a picture in our mobile phone, so it will be 3 to 4 MB of size. So second one is hard disk. Hard disk is the most important disk in our computer system. So the hard disk memories store the information on one or more platters. So now what is the meaning of platters? So as you can see, this device, this is looking like a CD or DVD. So this device is called platter. So as you can see, there are many platter in a hard disk. You can see this image. So platter are arranged in a hard disk line by line, up, down, down, and the platter can store data on both sides. As you can see, both side, they can store the data both side, and the platters, which is this CD, this is a platter. This platter is also divided in some tracks. You can see some lines. These lines are called tracks. So the data we store in our computer basically stored in these tracks. To read the data, a device is used, which is this. This is a head which is used to read the data stored in hard disk. So as you can see, which are continuously spinning. So as we start our computer, this disk start rotating, spinning, and it's continue spin with our computer system. These rotating disks are
कोटेड विद अ मैग्नेटिक मटेरियल एंड स्टैक्ड विद स्पेस बिटवीन दैम. एज आई सैड दे आर स्टैक्ड विद सम स्पेस बिटवीन दैम एंड द डिस्कस वर्क ऑन अ मैग्नेटिक कोटेड मटेरियल विच स्टोर द डेटा इन आवर हार्ड डिस्क. इंफॉर्मेशन इज रिकॉर्डेड ऑन द सरफेस ऑफ रोटेटिंग डिस्क बाई मैग्नेटिक हेड्स एंड टिनी मैग्नेटिक स्पॉट्स. सो दिस इज ऑल अबाउट आवर हार्ड डिस्क. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट वन इज कॉम्पैक्ट डिस्क और सी डी. द कॉम्पैक्ट डिस्क और सी डी आर ऑप्टिकल मीडिया. द सी डी आर रिलेटिवली चीप एंड हैव अ स्टोरेज कैपेसिटी अप टू 700 MB. सो सी डीज आर चीप. एज वी नो वी कैन परचेज अ सी डी फ्रॉम मार्केट अप टू ओनली 10 to 15 rupees. सो दे आर चीप एंड दे हैव मैनी मिनिमम कैपेसिटी. दे कैन स्टोर ओनली 700 MB. सो सी डीज आर अवेलेबल इन वेरियस फॉर्म्स. एग्जाम्पल सी डी रोम विच फुल फॉर्म इज सी डी रीड ओनली मेमोरी. एंड सेकेंड वन इज सी डी आर विच इज सी डी रिकॉर्डेबल. एंड थर्ड वन इज सी डी आर डब्ल्यू विच इज सी डी री राइटेबल. सो नेक्स्ट इज डी वी डी विच इज डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क. डी वी डी इज डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क. इट लुक्स लाइक अ सी डी बट डी वी डी इज एन ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस दैट लुक्स द सेम एज अ कॉम्पैक्ट डिस्क बट इज एबल टू होल्ड अबाउट 15 times एज मच इंफॉर्मेशन एंड ट्रांसफर इट टू द कंप्यूटर अबाउट 20 times एज फास्ट एज अ सी डी रोम. सो वी कैन सी इट कैन ट्रांसफर अ डेटा 20 times फास्टर एज अ सी डी रोम. अ डी वी डी ऑल्सो कॉल्ड अ सुपर डेंसिटी डिस्क और एच डी. सो वी कैन ऑल्सो कॉल अ डी वी डी एच डी विच इज सुपर डेंसिटी डिस्क. दे कैन होल्ड अप टू 17 GB ऑफ डेटा और 4 hours ऑफ मूवी ऑन अ साइड. एज वी डिस्कस सी डी ओनली स्टोर अप टू 700 MB वाइल द डी वी डी कैन स्टोर अप टू 17 GB ऑफ डेटा. सो डी वी डीज आर अवेलेबल इन वेरियस फॉर्म्स लाइक डी वी डी रोम विच इज डी वी डी रीड ओनली मेमोरी. डी वी डी आर विच इज डी वी डी रिकॉर्डेबल. एंड डी वी डी आर डब्ल्यू विच इज डी वी डी रीराइटेबल एज लाइक सी डीज. सो अवर नेक्स्ट डिवाइस इज ब्लू रे डिस्क. एज यू कैन सी दिस इज ऑल्सो मच सिमिलर टू डी वी डी. सो यस दिस इज अ डी वी डी और वी कैन से दैट इट इज अ सक्सेसर वर्जन ऑफ डी वी डी. सो ब्लू रे डिस्क इज अ सक्सेसर ऑफ डी वी डी. इट यूज ब्लू कलर लेजर लाइट टेक्नोलॉजी फॉर रीडिंग एंड राइटिंग डेटा इंस्टेड ऑफ यूजिंग रेड लेजर. सो दिस इज अ इम्पोर्टेंट पॉइंट दैट डी वी डी यूज रेड लेजर टेक्निक फॉर स्टोरिंग डेटा वाइल द ब्लू रे डिस्क यूज ब्लू कलर लेजर लाइट टेक्नोलॉजी. सो हैंस इट इज टर्म्ड एज ब्लू रे डिस्क. अ ब्लू रे डिस्क कैन स्टोर मच मोर डेटा इन कंपेयर टू डी वी डी इन द सेम 12 cm स्पेस. स्टोरेज कैपेसिटी ऑफ ब्लू रे डिस्क इज 25 GB वाइल अ 3-layer ब्लू रे डिस्क कैन हैव 100 GB स्पेस. और वी कैन सी अ ब्लू रे डिस्क कैन स्टोर 25 GB टू 100 GB ऑफ डेटा दे कैन स्टोर. सो दिस इज अ इम्पोर्टेंट पॉइंट. नेक्स्ट वन इज पेन ड्राइव और थंब ड्राइव और फ्लैश मेमोरी. सो थंब ड्राइव और पेन ड्राइव एंड सेल फोन्स यूज फ्लैश मेमोरीज. फ्लैश इज अ सॉलिड स्टेट मेमोरी. एज यू कैन सी दिस इज मेड ऑफ कंप्लीट सॉलिड नॉट लाइक द हार्ड डिस्क और सी डी डी वी डी.
सो दिस इज अ सॉलिड स्टेट मेमोरी, इट हैज नो मूविंग पार्ट अनलाइक मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइसेस, नॉर डज इज यूज लेजर टेक्नोलॉजी। इट वर्क्स इन अ सिमिलर वे टू रैम। द की डिफरेंस बिटवीन रैम एंड फ्लैश मेमोरी इज दैट इन फ्लैश मेमोरी डेटा इज रिटेन्ड इवन इफ द पावर इज टर्नड ऑफ। द स्टोरेज कैपेसिटी इज 1 GB मिनिमम। एज वी नो इफ वी परचेज फ्लैश ड्राइव और पेन ड्राइव फ्रॉम मार्केट, सो वी हैव मैनी ऑप्शन लाइक 2 GB, 4 GB, 8 GB, 16 GB, 32 GB, 64 GB एक्सेट्रा। सो नेक्स्ट वन इज मेमोरी स्टिक्स। अ मेमोरी स्टिक्स और वी ऑल्सो कैन कॉल इट अ मेमोरी कार्ड। अ मेमोरी स्टिक इज अ टाइप ऑफ रिमूवेबल मेमोरी कार्ड दैट यू कनेक्ट टू अ कंप्यूटर और अदर पीस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इक्विपमेंट टू कॉपी एंड स्टोर इंफॉर्मेशन। मेमोरी स्टिक्स आर यूज एज स्टोरेज मीडिया फॉर अ पोर्टेबल डिवाइस इन अ फॉर्म दैट कैन ईजिली बी रिमूव्ड फॉर एक्सेस बाई पर्सनल कंप्यूटर। एग्जाम्पल इन डिजिटल कंप्यूटर, कैम कोडर्स, म्यूजिक प्लेयर्स, स्मार्टफोन्स एक्सेट्रा। सो वी जनरली यूज दिस टाइप ऑफ मेमोरी स्टिक और मेमोरी कार्ड इन अवर मोबाइल फोन्स। यू आर आई थिंक ऑलरेडी अवेयर अबाउट द मेमोरी स्टिक्स। एज वी नो इट कैन स्टोर अप टू 4 to 256 GB। दे केम इन डिफरेंट वेरियंट 4 to 256 GB। सो एज वी ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द प्राइमरी स्टोरेज एंड टूडे वी डिस्कसिंग द सेकेंडरी स्टोरेज। तो सम मेजर डिफरेंस बिटवीन प्राइमरी एंड सेकेंडरी स्टोरेज आर मेमोरी। इन प्राइमरी स्टोरेज मेमोरी इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू एंड एक्सेस्ड बाई अ कंप्यूटर CPU, वाइल नॉट डायरेक्टली कनेक्टेड टू अ CPU। इट मीन्स वी कैन रिमूव और एड अ सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस अकॉर्डिंग टू अवर रिक्वायरमेंट इन अवर CPU। एज वी नो मेमोरी इज वोलेटाइल बिकॉज वी कांट स्टोर एनी डेटा इन अवर प्राइमरी स्टोरेज एंड दिस इज वोलेटाइल बिकॉज वी कैन स्टोर डेटा इन अवर सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस परमानेंटली। डायरेक्टली एक्सेस्ड बाई CPU, इनडायरेक्ट एक्सेस बाई CPU, फास्टर डेटा एक्सेस, स्लोअर डेटा एक्सेस। प्राइमरी स्टोरेज यूज फॉर प्रोसेसिंग डेटा एज आई सेड एंड सेकेंडरी स्टोरेज यूज फॉर स्टोरिंग डेटा एंड दे आर स्मॉल इन साइज एंड दे आर वेरी लार्ज इन साइज। सो दीज आर सम डिफरेंसेज बिटवीन प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेमोरीज। सो आई थिंक नाउ इट्स क्लियर। सो दैट इज इट फॉर टुडे क्लास। थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स।